वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा। समी अकरम वल्द मोहम्मद अकरम। समी अकरम, आप रेडी हैं तो आ जाइए। शाबाश। आपका आखिरी टेस्ट है, तीसरा टेस्ट है। ठीक है, आप लाइक बच्चे हैं, आपके पहले टेस्ट भी बेहतर है, आप दोनों ही भाई। शाबाश, वेरी गुड। एक मैंने आपसे क्वेश्चन पूछना है, मुझे बताएं एक्सेल में बनी हुई फाइल को क्या कहा जाता है? अच्छा, और वर्ड में बनी हुई फाइल को? वर्ड में बनी हुई फाइल को। ठीक है जी, ठीक है, शाबाश। ठीक है, फिर बैठे बेटा, देखते हैं जी क्या स्कोर देता है हमें सभी। उधर से भी फोकस किया करें, उधर से इस तरफ जो लैब होती है। तो आप मोबाइल पे लग गए हैं, टेस्ट लेना है आपने। सभी टाइपिंग करें, अभी आपकी बारी आने वाली है। दरवाजा खोल दे, मैं बाहर आना वहाँ। हाँ, दरवाजा खोल दो, ओपन कर दो। अभी एक करोगे तो फटाफट यार यार इसके बाद आपकी बारी है, अपनी बुक्स वगैरह ले सामने आ जाइए। यही रहना चाहिए कि बेटा जो जो कीबोर्ड कहेंगे बच्चे उनको देना। सर जी 50 स्पीड है, शाबाश, सारा बोले। 33 गलतियाँ हैं। आजे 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 समी आ जाए बेटा। 50 स्पीड है, 33 गलतियाँ हैं, 33 मिस्टेक्स हैं, सारी ठीक की हैं, कोई गलती की है या 1-21 ये गलती है, गलती है, सारी ठीक है। 1 मिनट 21 सेकंड के अंदर आपने बोल दिया। 50 का अब क्या हिसाब होगा? 50 का तो हमें नंबर देने पड़ेंगे आपको 15 20 20 20 देने पड़ेंगे, या आपका 51 होता फिर या 50। 49 होता। यस अब क्या किया जाए? अब तो आगे इसकी तो एवरेज भी नहीं निकाली जाएगी। अच्छा, बंद ना करें, फिर ऐसा करें कि आप जाके सिर्फ नॉर्मल फटाफट दोबारा लिखें। देखते हैं जी दोबारा से, फिर एक दफा नॉर्मल पे। अगर तो ये आपकी 50 से ज्यादा आ जाती है तो फिर मतलब हो सकते हैं एक्स्ट्रा पॉइंट। हाँ, अगर नहीं तो फिर हम करेंगे एवरेज में डालेंगे। फिफ्टी 55 आ गई है, 8 गलतियाँ हैं। 55। यस सर, 8 गलतियाँ। वेरी गुड, वेरी गुड। हम यहाँ पे इसको कैंसिल करके यहाँ पे 55 और इसी के बेस पर हम पूरा स्कोर बनाएंगे। ठीक है जी, शाबाश, वेरी गुड। 50 नंबर आ गए। हाँ जी, 50 नंबर आ गए, शाबाश। आपका तकरीबन कीबोर्ड मुकम्मल हो गया है और आपकी एवरेज स्पीड जो है वो अब 50 से मतलब 50 वर्ड पर मिनट से लेकर 60 वर्ड पर मिनट तक चली गई। तो जो जॉब करनी होती है तो उसके अंदर हमें जो है वो 40 वर्ड पर मिनट की रिक्वायरमेंट दी जाती है। आप उससे आगे बढ़ गए हैं, शाबाश। आपका जो है वो सारा बोर्ड अच्छा कंप्लीट हुआ है। ये भी मुकम्मल नंबर दिए जाएंगे जी, 25/25। शाबाश शाबाश, आप लायक देते हैं, वेरी गुड।